हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज जो हमारे पास गाड़ी आई है फोर्ड सिटी, इसमें के इंजन की साउंड बहुत ज़्यादा भयानक आ रही है। ये देखो, इसका गैसकेट भी गया हुआ है। इसको देखेंगे, इसका सबसे पहले टाइमिंग चेक करेंगे। टाइमिंग घुमा माड़ा जग अगे न घुमा। चल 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 स्लो स्लो स्लो। माड़ा जा पीछे, माड़ा जा माड़ा ही पीछे। बस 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 पीछे। ये दोस्तों इसका टाइमिंग ये देखो, ये होल को होल सीधा है। यहाँ पे हम कुछ भी फंसा देंगे इसमें। यहाँ से हमारा टाइमिंग ये लॉक हो गया, कुछ भी फंसा सकते हैं हम। ऊपर से भी हम देखेंगे टाइमिंग, तो ऊपर से टाइमिंग छोटा लाना, कोई 12 का बोल्ट, छोटा कोई 12 का बोल्ट लाना। टाइमिंग का लमसम सेम ही है दोस्तों, ठीक ही है। बट ठीक है, टाइमिंग दोस्तों ओके है इसका। तो इसका टैपर कवर खोल के देखेंगे, कई केम को बैंड तो नहीं होगी, उसकी टो है जो घूम तो नहीं गई, क्योंकि जो पिस्टन का कंप्रेशर है इनलेट से आ रहा है। इसका मतलब एग्जॉस्ट वाला वाल है जो, वो बंद ही रहता है और इनलेट वाला वाल वो खुला रहता है। टाइमिंग जो रॉन्ग हो रहा है इसका, तो इसकी केम भी गुमी हो सकती है दोस्तों। इसमें से इंजन ऑयल है जो देखो इतना सा निकल, बिल्कुल 250 ग्राम के आसपास, 250 या आधा लीटर लगा लो। दोस्तों ये देखो किसी क्या जुगाड़बाजी की, अभी तक तो समझ नहीं आया। ऊपर से तेल हमने नीचे से चैम्बर का नट खोल दिया, ये पड़ा नट। तो ऊपर से देखो गेज के हिसाब से तेल इसमें अभी भी बता रहा है। क्या कुछ किया समझ नहीं आ रहा। निकाल भाई निकाल। ये देखो इसके हिसाब से तेल इसमें इतना पड़ा। ये क्या किया क्या है, मेरे को ये नहीं समझ आ रही। इसके हिसाब से गेज में के हिसाब से तेल पूरा है, फिर दिखा देता हूँ आपको। ये देखो इसमें फिर ऑयल ऑयल आ गया। क्या मसला है यार, क्या चक्कर है, यहाँ से तेल निकल नहीं रहा। एक नट भी खुला। दोस्तों इंजन ब्लो मारता होगा, इसमें कोई कलाबाजी की है। देखो यहाँ पे इंजन ऑयल जहाँ तक भर गया, डीजल पाया है, यहाँ पे कलाकारी की है कोई। देखो यहाँ से ऑयल डाला हमने तो नीचे जा ही नहीं रहा। क्या कलाकारी की है, इंजन बहुत ज़्यादा ब्लो मार रहा है। कैसे कैसे जुगाड़ लगाते लोग ये। अभी भी डीजल प्रॉपर नहीं गया नीचे, ये देखो। कुछ ना कुछ कलाकारी जरूर की है। इसको गेज को बाहर निकाल के देखते हैं क्या निकल रहा है इसमें से। खोल यार गेज खोल। वो एक 8 नंबर का बोल्ट है, खोल के ऊपर आ जाएगी। क्या कलाकारी की है किसी ने। इधर से ब्लो बहुत मारा है, इधर से तो आ ही नहीं रहा था। खोल खोल भाई खोल। चल खोल दे खोल दे।
देखने को इंजन लग रहा था बिल्कुल साफ है, कोई दिक्कत है ही नहीं, लेकिन देखो ऐसे दिक्कत ही दिक्कत है। क्या कलाकारी की है अभी पता चलेगा। चल निकाल बाहर भाई, खींच दे आराम से आराम से आराम से। इसमें तो नहीं है कुछ, डीजल डाल यहाँ से फटाफट थोड़ा सा। बस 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 बस, इसमें कुछ नहीं है, साफ है। तो अभी भी ये देखो यहाँ पे चैम्बर लग रहा है कि बड़ा बड़ा गेज वाला जो होल है ये इसके अंदर ही कुछ कलाकारी है भाई, चैम्बर के अंदर ही कुछ कलाकारी की है। ये क्या कीजिए पता नहीं चल रहा दोस्तों, इसके अंदर कुछ ना कुछ कलाकारी की है। पाइप के अंदर कोई पाइप डाला लगता है मेरे को। चलो अगर खोलेंगे इंजन को तो पता चलेगा, नहीं तो ये रहस्य का रहस्य ही रहेगा।